दोस्तों, बहुत छोटे बच्चे जब पैदा होते ही बच्चों में हियरिंग का स्क्रीनिंग कराना चाहिए। ये आप अपने पीडियाट्रिशियन से भी बोल सकते हैं या आप न्यूनेटोलॉजिस्ट से बोल सकते हैं। छोटे होते हुए हियरिंग की स्क्रीनिंग होने से ये फ़ायदा है कि हमें ये पता चलता है कि हियरिंग बिल्कुल नॉर्मल होगी, क्योंकि अगर हियरिंग नॉर्मल नहीं होगी छोटे बच्चे की तो वो बड़े होके उसका स्पीच भी डेवलप नहीं होता है। तो इसलिए बहुत क्रिटिकल है कि खासकर पेशेंट जिसमें रिस्क फैक्टर होता है, जो कि रिस्क फैक्टर्स मैं बताता चलता हूँ कि जैसे कि नियोनेटल जॉन्डिस, जिन बच्चों को पैदाइशी जब 10-15 दिन के अंदर अंदर पैदा होने के जॉन्डिस हो जाता है, या जिन बच्चों को एस्फिक्सिया होता है या बर्थ एस्फिक्सिया या प्रॉपर बच्चा रोते नहीं है पैदा होने के टाइम, या फिर प्रीमेच्योर बच्चे हों, या फिर जिन बच्चों को बहुत इन्फेक्शन हो जाए या आईसीयू में रहें, एंटीबायोटिक्स लगती हों या इस तरह की प्रॉब्लम है, ये सारे बच्चे हाई रिस्क चिल्ड्रन हैं जिसमें कि हियरिंग अफेक्ट हो सकती है।